सीधा हो जाएगा। गहरी गहरी सांस लीजिए बिल्कुल। अभी कोई दिक्कत तो नहीं महसूस हो रही है? मतलब अब आराम से अपन लेफ्ट राइट रिलैक्स मिल रहा है। इसके बाद आपकी वाइट लेंगे ना। एसिडिटी की दिक्कत नहीं? एब्डोमेन भी आपका करेक्ट कर देंगे। हाँ, गहरी सांस लीजिए, रिलैक्स लीजिए, छोड़िए, हाँ फिर लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, हाँ छोड़िए, एक बार और लीजिए, छोड़िए। क्लिक साउंड आया था ना? थोड़ा ठीक। गहरी गहरी। अब आपको हाथ कैसे करना है? हाँ, हमको रिलैक्स रहना है, घबराना बिल्कुल नहीं। रिलैक्स है। रिलैक्स। ठीक लग रहा है? इसमें दो इसके प्रोटोकॉल होते हैं, है ना? अगर ऐसा लगेगा कि सेटिंग कुछ बचेगा तो अपन 7 डेज या 15 डेज बाद एक और अपन, है ना, कर लेंगे। अब नहीं होगा। आपने टेस्ट भी कर लिया, फायदा मिला कि नहीं?